आप में हिम्मत है तो ये बताओ, इसे कट करने के बाद फैंटा निकलेगा या डार्क चॉकलेट? जिनको लगता है इसके अंदर फैंटा निकलेगा वह लोग लाइक करके कमेंट में ए लिखें, और जिसको लगता है इसके अंदर डार्क चॉकलेट है वह सब्सक्राइब करके कमेंट में बी लिखे। वैसे दोस्तों, बड़े बड़े सेलिब्रिटी को सभी लोग लाइक करते हैं। आज देखते हैं माँ के लिए कौन कौन लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके ये वाला इमोजी सेंड करता है। चलो काट कर देखते हैं किसका जवाब सही है। दोस्तों, ये तो फैंटा निकला। जिसका जवाब सही था कमेंट कीजिए।